हे एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की जो न्यूज़ है वो शिवानी का कुमारी को लेकर के है। जी हाँ, शिवानी कुमारी जो बीबी सीज़न OTT 3 में दिखी थी, बिग बॉस OTT 3 में दिखी थी, और जो कि बहुत ही ज़्यादा मुँहफट एंड बहुत ही दिल की साफ़ लड़की थी। उन्होंने अभी नई कार ख़रीदी है, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा खुश हैं। उन्होंने शेयर किया है पिक्चर्स, जो कि मैं स्क्रीन पे लगा रही हूँ, आप लोग देख सकते हैं। साथ साथ में शी इज़ लाइक, उन्होंने एकदम ब्रांड न्यू कार ली है और उन्होंने अपनी मम्मी के साथ में बहुत ज़्यादा जॉयफुल मोमेंट्स शेयर किए हैं वाइल सेलिब्रेटिंग दिस माइलस्टोन ऑफ हर लाइफ। सो व्हेन यू कम फ्रॉम अ सर्टेन बैकग्राउंड एंड देन रीचिंग सच हाइट्स, वो एक अलग खुशी देता है, rather देन आप वहाँ पे पैदा हुए हो बड़े घरों में, एंड देन दैट, but the happiness that you get when you yourself are responsible for your success, I think that hits different, and that's what Shivani has achieved. So I wish her all the very best for her future, and I know that she's gonna rock it all. So yeah guys, that was about it. I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आई है then don't forget to hit like, share and subscribe to my channel for more related videos. I'll meet you very soon. Till then, you take care of yourself. Bye bye.